फ्रेंड्स, मैं आज बना रही हूँ डाइजेशन के लिए। हमेशा खाते रहते हैं, खाने के बाद में वो पचना चाहिए ना, इसलिए मैं वो रेसिपी दिखा रही हूँ। सौंफ 1 बाउल सौंफ ले लिया, बड़े शोपू, अजवाइन 2 स्पून, तिल 3 स्पून, फ्लैक्सी सीड्स 2 स्पून, अगसी फ्लैक्सी सीड्स। इसमें 5 इंग्रेडिएंट्स है। आप चाहिए तो 3 इंग्रेडिएंट्स ही कर सकता हो। अगसी और अलसी बीज और पम्पकिन बोफला का बीज जोड़ के ये 3 इंग्रेडिएंट्स से कर सकता हूँ। अच्छा होता है। बार बार कफ कोल्ड फीवर होता है ना, ये खाने से कम होता है। एलर्जी कम होता है, डाइजेशन भी अच्छा होता है। कोरोना के लिए भी बहुत ही अच्छा है। चखना चाहिए। तिल, अजवाइन 2 स्पून, सीड्स बोफड़ा बीज, बूदकुंबड़काई बीज कन्नड़ में, बीज 2 स्पून, सब मिला के 5 इंग्रेडिएंट है। हाफ टी टेबल स्पून काला नमक, हाफ स्पून हल्दी पाउडर, ऑप्शनल है, आप चाहिए तो डालिए, नहीं तो चलेगा। 2 ड्रॉप घी, गैस बंद कीजिए। के लिए कोरोना के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इसमें अजवाइन है, तिल है, सौंफ है, ये इम्यूनिटी बूस्ट करता है। बॉडी एलर्जी भी कम होता है। डस्ट एलर्जी, पानी का एलर्जी होता है ना, पानी में ज़्यादा काम किया तो दूसरा दिन उसको ठंडी लगता है, सर्दी होता है ना, वो भी कम होता है खाने से। बच्चों को भी बहुत अच्छा है, बड़ों को भी बहुत अच्छा है। डाइजेशन होता है अच्छा से, पेट साफ होता है, एलर्जी कम होता है, डाइजेशन होता है, इम्यूनिटी बूस्ट होता है।